Institute of Science. So guys, let's continue with our topic, hydrocarbons. So as we have discussed in the earlier lecture, that today we are going to learn something new. So basically, today we are going to learn about the closed chain structures of hydrocarbons. Okay, so basically, what is closed chain structure? This closed chain structures are divided into two categories, aromatic and non-aromatic, that we are going to learn. Then in this chapter we are going to learn about the benzene rings or the cycles, closed cycle chains. मतलब basically जो भी cycle वाली चीजें हैं या फिर जो भी rings carbons की cycle में हैं वो हम इस topic में cover करेंगे, उनका preparation, उनका chemical properties, उनके uses. Okay, so guys, don't miss this lecture. And if you have missed the earlier part, that is alkenes, alkenes and alkynes, you can watch our earlier playlist. So basic definition check karte hain aromatic compounds ki. So जो भी कंपाउंड्स नेचुरली हमें ऑब्टेंड है, जैसे रेजिन्स, ब्लॉसम्स, ये सारी चीज़ें हैं, नेचुरल प्रोडक्ट्स हैं, डोंट वरी, ये केमिकल्स वगैरह नहीं. ओके, सो ये जो भी चीज़ें हैं उनको एक प्लीजेंट स्मेल होता है, राइट, खुशबू बोलते हैं आप. सो बेसिकली जो ये एरोमा वर्ड है, दैट इज ऑल्सो कॉल्ड यू स्मेल. प्लीजेंट स्मेल को एरोमा वर्ड डिस्क्राइब होता है. सो जो भी कंपाउंड जिनको pleasant smell है, that comes under aromatic compounds. Okay? So basic examples इसके check करेंगे तो benzene rings जो होते हैं वो, फिर aromatic compounds में naphthalene balls आते हैं, phenol आता है, phenol means वो benzene ring के ऊपर OH वाला group, फिर methyl benzene, aniline, जो भी benzene structures है ना, basically वो aromatic compounds. Okay? So let's start with the first aromatic compound, that is benzene. Okay, so benzene is basically a colorless liquid. Its boiling point is 353 Kelvin. So आप सोच सकते हो कि कितना ज़्यादा strong compound. Okay, molecular formula is C6H6. ये उसका structural formula है. This points, the pointed ones, shows the number of carbons and so on. Hydrogens. Okay, benzene is basically having alternate and single bonds alternately. Okay, so एक double bond है, फिर एक single bond है, फिर एक double bond है, फिर एक single bond है, फिर एक double bond है, and फिर एक single bond. So basically benzene के structure में continuously double bond, single bond, double bond, single bond होता है. Molecular formula C6H6 means hydrogen and carbon का जो number है वो same. This benzene was synthesized by the scientist Berthelot in 1870. Okay, now benzene ko ek aur naam hai, that is called as phene, phene, phene. Okay, now after the differentiation of aliphatic and aromatic compound, let's move to the characters of aromatic compounds. So basically benzene we are going to consider now. So जो भी अब हम study करेंगे all over benzene को consider करके study करने वाले. So basic formula for benzene is C6H6. So now down the points now which I am telling you all, because they shows the character of aromatics. So the point one is that benzene undergoes substitution reaction rather than addition reaction. Okay, and this property of aromatic compounds means जो ये property है कि सिर्फ substitution के लिए जाना है, addition के लिए नहीं जाना है, उसको हम बोलते हैं aromaticity या फिर aromatic character. Okay, okay, so this aromaticity or the aromatic character of benzene is that it goes substitution reaction but does not undergoes addition reaction. Okay, now this is because of why this happens, because वहाँ पे continuous cycle बन रहा है. अब long chain का cycle structure हो रहा है, continuous cyclization का process हो रहा है, जिसकी वजह से रिंग फॉर्म
हो रही है, राइट? तो जब ये रिंग फॉर्म हो रही है तो जो कार्बन है वो ज्यादा साइक्लेशन की प्रोसेस की वजह से एडिशनल रिएक्शन सपोर्ट नहीं करते, इसकी वजह से ये एरोमेटिक कैरेक्टर दिख के आता है। नाउ वी हैव थ्री रूल्स फॉर दिस। फर्स्ट रूल इज दैट एरोमेटिक कंपाउंड्स आर साइक्लिक एंड प्लेनर। प्लेनर स्ट्रक्चर्स है, साइक्लिक स्ट्रक्चर्स है, राइट? सो दिस इज द फर्स्ट रूल ऑफ दिस एरोमेटिक कंपाउंड। व्हाट इज द फर्स्ट रूल? The first rule is that it is cyclic and planar structure. Second, each atom in aromatic ring has a p orbit. मतलब जो भी carbons rings में attached है, means जितने भी carbon या फिर जो भी compound का ring बन रहा है वो p orbital वाले होंगे। spdf orbitals आपको पता है, right? s p and d f ऐसे ब्लॉक्स हैं हमारे पास। तो ये जो पी ब्लॉक्स वाले एलिमेंट्स हैं, तो इस वाले एरोमेटिक कैरेक्टर्स में पी ऑर्बिटल इज द कंपल्शन पार्ट। ओके, थर्ड कम्स द हकल रूल, एच यू सी के ई एल। ओके, एच यू सी के ई एल, हकल रूल। व्हाट दिस हकल रूल इज अबाउट द पाई बॉन्ड्स। अब हमें पता है कि बेंजीन में अल्टरनेट सिंगल एंड डबल बॉन्ड्स है, राइट? सो ये जो रूल है वो पाई बॉन्ड्स के लिए, मींस व्हाट? इट इज फॉर द डबल बॉन्डेड स्ट्रक्चर। ओके, तो जो भी ओवरलैपिंग हो रही, बिकॉज ऑफ ओवरलैपिंग ओनली वी आर गेटिंग पी ऑर्बिटल्स, राइट? सो सेकेंड रूल क्यों मिल रहा है? क्योंकि अल्टरनेट सिंगल एंड डबल बॉन्ड्स है, उसकी वजह से पी ऑर्बिटल्स फॉर्मेशन कंपल्सरी है। p orbitals formation हो रहा है मतलब pi bond present है, right? तो pi bond में जो integers present होंगे या फिर जो condition है वो है 4n plus 2, okay? ये formula के wise pi bonds present है, that you will come to later on know कि क्या है ये formula। This n is an any of the integer. तो अभी के लिए याद रखो, हकल रूल इज रिलेटेड टू द पाई बॉन्ड। उसमें ये फॉर्मूला यूज करते हैं, ये p ऑर्बिटल का फॉलोइंग है 4n plus 2, एंड दिस n कैन बी एनी इंटीजर 0, 1, 2, 3, 4 एंड सो ऑन टिल इंफिनिटी। ओके, सो दिस वॉज द बेसिक थिंग, अ बेसिक कैरेक्टर्स ऑफ बेंजीन। नाउ we will check with the preparation of this aromatic compounds by the industrial source. Okay, so first you can note down this, or you want to take screenshot, you can do that. Students, now let's check with the preparation of benzene. So firstly, benzene is prepared in the industrial source. So ye zyada dhyan mein mat do, because industrial source mein jo preparation hai wo coal, tar and petroleum se hai bas. Now मूविंग ऑन टू द सेकेंड, दैट इज मेथड ऑफ प्रिपेरेशन, कि किस मेथड से ये प्रिपेयर होता है। इन दैट फर्स्ट मेथड इज फ्रॉम इथाइन। सो लेट्स चेक विद द फर्स्ट प्रिपेरेशन, दैट इज फ्रॉम इथाइन। इथाइन मीन्स वॉट? अल्काइन का पार्ट है। सो स्ट्रक्चर क्या है? सी एच ट्रिपल बॉन्ड सी एच। यू कैन सी हियर आई हैव रिटन ट्राइमेराइजेशन, दैट मीन्स आई एम गोइंग टू टेक थ्री इथाइन्स। क्यों थ्री इथाइन्स? बिकॉज थ्री इथाइन लूंगी तो कैसे हो जाएगा, एक दो तीन चार पाँच एंड छः, तो छः कार्बन मिल जाएंगे, राइट? सो बेसिकली मुझे बेंजीन बनाना है, बेंजीन का स्ट्रक्चर C6 है, तो मुझे इथाइन को तीन बार लेना पड़ा, बिकॉज एक इथाइन में सिर्फ दो कार्बन है, तो जिसकी वजह से मैंने ऐसे लिया। सो ये स्ट्रक्चर्स को जब हम रेड और आयरन टू के अंदर डालेंगे, इतना टेम्परेचर ऐड करेंगे, ये कितना टेम्परेचर है? 873 डिग्री केल्विन। सो जब ये टेम्परेचर ऐड होगा और तो क्या होगा, ये जो इथीन है ना वो रोटेशन स्टार्ट करेंगे। जब ये रोटेट होने लगेंगे ना उस रेड और आयरन ट्यूब में, तो रोटेट होते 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 ना एक रिंग में बन जाएंगे, सारे एक सर्कल में अलाइन हो जाएंगे, वो सर्कल में अलाइन हो जाएंगे या फिर एक शेप में अलाइन हो जाएंगे। दैट शेप, जो अलाइनमेंट का शेप होगा वो ऐसा होगा। That means, जब ये structure red hot iron tube के अंदर जाने के बाद shuffling होना start करेगा, इधर से उधर move हो रहा है, और जब हो जाएगा तो वह एक benzene का structure ले लेगा, that means C6H6 formation हो जाएगा। So like when three molecules of
undergo red hot iron tube in 873 degree Kelvin, that time a benzene ring is formed. Okay? I'm moving on to the second preparation, that is from sodium benzonium. So basically, जो benzene को C double bond O और ONA का एक group attached होगा, तो that type of benzene is called as sodium benzonate. Okay? So ये थोड़ा new है, ये याद करना पड़ेगा, because benzene के structures के लिए हम कोई अंदाज नहीं लगा सकते. Benzene with some of the attachment is naming somewhat the different name, जो हमारे alkane, alkene and alkynes में नहीं मिलेगा. So benzene with C double bond O ONA plus NaOH group, that is sodium lime. This NaOH and CaO. This CaO is called as sodium lime. And when sodium benzonate and this reacts in this the presence, what happens is this Na will ask this Na to come with along with. So, ये ने साथ में आ जाएंगे एंड एन ए टू फॉर्म कर लेंगे. फिर ये सी, ये ओ एंड ये ओ एंड ये ओ, मीन्स ये सी के पास ऑलरेडी दो ओ थे, ये ओ एच वाला एक ओ ऐड हो जाएगा इधर और बनाएगा सी ओ थ्री. ओके, फिर ये एच जो है वो यहाँ पे जाके अटैच हो जाएगा. तो बेंजीन को तो सी सिक्स एच सिक्स वाली बैलेंस है, सो एट दिस वाला हो जाएगी ये रिंग को, तो एक बेंजीन रिंग बन जा रही है. Na2CO3 एक बाय प्रोडक्ट फॉर्म होगा. क्यों फॉर्म हो रहा है, कैसे फॉर्म हो रहा है वो मैंने आपको एक्सप्लेन किया. आई एम एक्सप्लेनिंग इट अगेन, चेक दिस. ये सी ये दो ओ के साथ ये वाले ओ को भी अपने साथ ले लेगा और डिफरेंट सेपरेट हो जाएगा इस चेन के साथ और जाके CO3 फॉर्म कर लेगा. फिर क्या करेगा, ये Na और ये Na पेंडिंग है, ये Na कंबाइन हो जाएगा, Na2 फॉर्म कर लेंगे. तो ये जो एज बचेगा वो आपके बेंजीन पर अटैच हो जाएगा. ऐसे करके बेंजीन बन जाएगा, मीन्स ये सोडियम बेंजोनेट का बेंजीन बन गया. ओके, नोट डाउन दिस, स्क्रीनशॉट इट, व्हाटएवर यू फील कन्वीनिएंट डू इट. लेट्स चेक विद द थर्ड प्रिपरेशन, दैट इज फ्रॉम फिनॉल. दिस रिएक्शन इज द रिडक्शन रिएक्शन. ओके, सो बेसिकली व्हाट हैपेंस व्हेन फिनॉल वेपराइज और पास इन द हॉट जिंक डस्ट के अंदर, ये जो जिंक डस्ट है इसके अंदर अगर हम पास करते हैं, मीन्स फिनॉल को उसके अंदर भेजते हैं, तो क्या होता है वो बेंजीन देता है हीटिंग होने के बाद. कैसे, देखो बेंजीन के स्ट्रक्चर में ये ओ एक्स्ट्रा है, राइट. तो ये ओ जब हम जिंक डस्ट के साथ फिनॉल का ये जो स्ट्रक्चर है वो भेजते हैं, तो क्या करता है जेड एन, ये ओ को अपने साइड खींच लेता है. जब ये जेड एन ओ को अपने साथ खींच लेता है तो एक अलग प्रोडक्ट फॉर्म होता है, बाय प्रोडक्ट फॉर्म, दैट इज कॉल्ड एज जेड एन ओ. ओके, सो जब जेड एन ओ एक प्रोडक्ट फॉर्म हो जाएगा तो हमारा तो प्रॉब्लम भी सॉल्व हो गया ना, हमें तो बेंजीन में ये ओ हटाना था, ये फिनॉल ग्रुप से ओ हटाना था ताकि वो बेंजीन बन जाए. तो जब ये ओ हट जाएगा तो अपने आप स्ट्रक्चर बेंजीन बन जाएगा, नो इशू. सिर्फ हमारा लुकआउट के एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा जो चीज है हाइड्रोजन को छोड़ के बचता है अटैचमेंट, वो रिमूव कर, अब वो रिड्यूस कर दिया हमने ओ को जेड एन के साथ लगा दिया, वो ZNO बन गया, हमारा बेंजीन बन गया. Why this is reducing reaction? Because हमने यहाँ पे O को निकाला है. If हम O को निकाल रहे हैं किसी भी हमारे इस reactant से, तो वो reducing हो जाए. But अगर हम यही O इस पे add कर रहे होते, तो वो हो जाता oxidation reaction. Okay? So reduction and oxidation का ये difference है, adding of O and removing of O. और एक difference. Now let's check with the physical property of benzene. So basically जब हमने benzene का topic start किया था, तब हमने बोला था कि benzene एक colorless liquid है, तो ये एक उसकी physical property हो गई. Benzene का boiling point भी हमने पहले discuss किया है, that is 353 degree Kelvin. Then melting point क्या है उसका, 278.5 Kelvin. Okay? ये वाटर में इनसॉल्युबल, मतलब वाटर में डिसॉल्व होगा ही नहीं. ये कहाँ पे डिसॉल्व होगा, अल्कोहल में या फिर इथर, क्लोरोफॉर्म, ये भी दो टाइप्स है जिसमें बेंजीन डिसॉल्व होता है और किसी में डिसॉल्व नहीं हो. बियॉन्ड दिस वी हैव वन मोर प्रॉपर्टी, दैट बेंजीन वेपर्स हाईली टॉक्सिक. मीन्स क्या है, जो बेंजीन जब वेपराइज होता है, मतलब वेपर फॉर्म में कट जाता है, तब वो टॉक्सिक होता है. सो उसका जो वेपर होता है दैट इज वेरी हार्मफुल फॉर अस. ओके,
So this was a short review that what are the properties, physical properties of benzene. I hope you all are clear with this points. Okay?